तो दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल मांस यम्मी कॉर्नर में। आज मैं आप लोगों को एक ऐसी ड्रिंक बनाना सिखाऊंगी जिसे पी के आप 2 ही दिन में अपनी सर्दी खांसी को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको जो मेरे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। मैंने 6 बादाम लिए हैं क्योंकि मैं 1 कप के हिसाब से बना रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा लोगों के लिए बनाना है तो आप इसकी क्वांटिटी जो है उसको बढ़ा सकते हैं। बादाम को आपको थोड़ी देर के लिए भून लेना है। बादाम जो है वो 2 मिनट में ही अच्छे से भुन जाते हैं। अब इनको एक मामजिस्ता में निकाल लीजिए और इसको दरदरा पीस लेना है। इसका एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाना है। अब कढ़ाई में 1 बड़ा चम्मच घी डालें। घी को गर्म होने दें। अब इसमें 1 बड़ा चम्मच बेसन डालें। इसको अच्छे से भून लेना है। इसको लो आंच पे भूनना है। अगर हम फ्लेम को हाई रखेंगे तो हमारा जो बेसन है वो पूरा जल जाएगा। ये 3-4 मिनट में अच्छे से भुन जाता है। कंटिन्यूसली इसको चलाते रहें। बेसन जो है वो भुन चुका है, उसका कलर देखिए चेंज हो चुका है। अब इसमें 1/4 टीस्पून आपको काली मिर्च का पाउडर डालना है और उतनी ही आपको इसमें हल्दी डालनी है। इसको अच्छे से मिक्स करें। अब इसमें आपको 1 कप दूध डालना है। ये बॉईल किया हुआ मिल्क डाला है मैंने और इसको अच्छे से चलाते रहें। इसमें गुठलियाँ नहीं पड़नी चाहिए, इसलिए आपको इसको लगातार चलाते रहना पड़ेगा। जैसे जैसे अच्छे से मिक्स होगा वो गाढ़ा होता जाएगा एकदम। अगर आपने इसको 1 मिनट के लिए भी छोड़ दिया तो इसमें जो गुठलियाँ हैं वो पड़ जाएंगी। फिर पूरा जो हमारा ये बना रहे हैं ड्रिंक वो ख़राब हो जाएगा। तो इसके लिए आपको इसको लगातार चलाते रहना है। देखिए ये हल्का हल्का सा गाढ़ा होने लगा है। इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, 5 से 7 मिनट लग जाते हैं इसको गाढ़ा करने के लिए। ये गाढ़ा हो चुका है। अब इसमें 1 चम्मच मैंने गुड़ का पाउडर डाला है। उसे भी अच्छे से मिक्स करें। अब इसमें कुटे हुए बादाम डाल दें। ये हमारी ड्रिंक जो है वो बन के रेडी हो चुकी है। इसे गरम गरम ही पीना है और इसको आपको 2 दिन लगातार पीना है। आपकी जितनी भी सर्दी खांसी है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी।
थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे।